Today I'm going to talk about reasons for bruxism in children. जो बच्चे नींद में दांत पीसते हैं आपस में, क्लेंच करते हैं जो टीथ को आपस में, वो किस रीज़न से होता है और सोल्यूशन क्या होता है। देखिए, रीज़न्स इसके 3-4 होते हैं यूजुअली। फर्स्ट इज़ मैल अलाइंड टीथ, कि बच्चे के दांत आपस में जो रिलेशन है वो ठीक नहीं है, मैल ओक्लूजन है। सेकेंड इज़ बच्चे को कोई ईयर इन्फेक्शन है, उसकी वजह से वो रात को इरिटेट होता है। थर्ड इज़ अनएक्सप्रेस्ड स्ट्रेस इन किड्स, बच्चे हर चीज़ एक्सप्रेस ना कर पाएँ या कुछ चीज़ों से, सपोज़ पेरेंट्स से कोई स्पैट हो गया है, वर्बल स्पैट हुआ है, या सिबलिंग से कुछ ऐसी बात हुई है, तो बच्चों को उतना ही स्ट्रेस, या कोई टेस्ट है या स्कूल चेंज हुआ है, कुछ बच्चे को बॉदर कर रही है कोई बात, इस स्ट्रेस से बच्चे को ब्रक्सिज्म की प्रॉब्लम होने लग सकती है, बट दैट्स टेम्परेरी। And the last is medical conditions like cerebral palsy or hyperactivity, and the child is on some medications for them since a long time.